हो गया। हाय फ्रेंड्स, मैं आपका भाई देवेंद्र रोनी से। ये क्रेटा है, इसमें घंटों में नॉइज़ में प्रॉब्लम, नॉइज़ आ रही है, आवाज़। तो इसको काफ़ी खोला है, मैंने सुना है कि शॉकर भी लूज था। अब ये खोला है तो इसके अंदर ये देखो आप, इसकी ये गोली है, इसमें दिक्कत पाई है। एक तरफ ही टाइट है और ये एक तरफ ही ख़राब है। तो इसमें ऐसे ख़राब हो चल जाएगी, लेकिन ये जो ऐसे ऐसे पिले है वो नहीं चलेगी। ये इसी कटी है, इसकी आवाज़ थी। तो आइए नया मंगाते हैं, डालते हैं, आवाज़ को करते हैं ओके। तब तक के लिए दिखाता हूँ आपको बाद में। तो फ्रेंड्स, ये आवाज़ हमारी बिल्कुल ओके होगी, चला के देखिए, बिल्कुल नॉइज़ ख़त्म हो गया है। बाकी अभी कस्टमर ने भी चलाई गाड़ी, वो भी संतुष्ट है। बाकी आओ मैं बात कराता हूँ कस्टमर से। सर एक बार बात बताइए सर, आवाज़ कैसी लगी? गाड़ी बिल्कुल ओके होगी यार। मैं बहुत परेशान था, मैंने कई जगह मिस्त्रियों को दिखाया लेकिन कोई पकड़ ही नहीं पाया इस बीमारी को ना। सारी आर्म वगैरह सब बोला सर ओके है, कोई दिक्कत ही नहीं है सर, आपको वहम है। देख लो सर, छोटा सा फॉल्ट दुखी कर देता कई बार। बिल्कुल बिल्कुल इन्होंने मतलब आया, एक ट्राई लेते इन भाई ने बता दिया ये दिक्कत है और उसको बिल्कुल पार्ट चेंज करके एकदम से ओके कर दिया। बहुत आप सेटिस्फाइड हो? बिल्कुल सेटिस्फाइड ब्रदर, एक चलो। नंबर से। और मैं तो सबको कहूंगा भाई कोई दिक्कत हो तो सिद्ध मोटर्स देवेंद्र देवा। ठीक है, चलो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगले टॉपिक, किसी अगले टॉपिक पे, नई वीडियो पे। जय भारत।